दोस्तों ये गाय बहुत मेहनती है। दिन भर फरसा लेकर खनती है और उसमें एक आम का पेड़ लगाती है। वह पेड़ को रोज पानी देती है। धीरे धीरे आम का पेड़ काफी बड़ा हो जाता है, लेकिन एक दिन एक बंदर जेसीबी लेकर आता है और उसके सारे आम खराब कर देता है। जब गाय ये सब देखती है तो वो बहुत रोती है। वो पुलिस को फोन करके बुलाती है और रोते रोते सारी बात बताती है। पुलिस गाय की बात मान लेते हैं और बंदर को पकड़कर जेल ले जाते हैं। अरे ये क्या, आपने इस बेचारी गाय के लिए 1 लाइक नहीं किया?